आज इस वीडियो में मैंने आपको बताना है बारिश के मौसम में अपने परिंदों को बीमारियों से और मरने से आप कैसे बचा सकते हैं। नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाएं ताकि मेरे नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जैसा कि आपको पता है कि मौसम जो है बारिशों का वो शुरू हो गया है, तो बारिशों का जैसे मौसम जो है शुरू होता है तो हर चीज़ में जो है नमी आ जाती है। जब बारिशें ज़्यादा होती हैं तो आपने जो है अपने परिंदों की कॉलोनी में जो काम करना है आपको मैं बताता हूँ कि 4 पॉइंट मैं आपको बताऊंगा जिससे आप अपने परिंदों को बीमारियों से बचा सकते हैं और मरने से बचा सकते हैं। नंबर 1, जब बारिश होती है तो नमी हो जाती है बहुत ज़्यादा और उसके बाद जो है टेम्परेचर जो है बहुत ज़्यादा कम भी हो जाता है। चाहे सर्दी होती है या गर्मी होती है तो आपने सबसे पहले जो है अपने परिंदों की कॉलोनी का जो है टेम्परेचर जो है पूरा करना है। आपने टेम्परेचर मीटर वहां लगा दें आप, ताकि आपको पता लग जाए कि टेम्परेचर इस वक्त जो है परिंदों की कॉलोनी का क्या है। अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम हो गया है तो आप बल्ब वगैरह कोई जला दें वहां से अपनी परिंदों की कॉलोनी में, ताकि टेम्परेचर जो है पूरा हो जाए जो बहुत ज़्यादा अगर कम हो गया है। या कपड़ा वगैरह डाल दे बहुत ज़्यादा अगर कम हो गया तो आपका ठंडा इलाका है बहुत ज़्यादा, अगर वहाँ सर्दी हो गया बारिश की वजह से तो आप कपड़ा भी डाल सकते हैं जाली के ऊपर, जिससे जो है टेम्परेचर जो है आप अपनी परिंदों की कॉलोनी का कंट्रोल कर सकें। नंबर 2, नमी जो हो जाती है परिंदों की कॉलोनी के अंदर जब बारिश होती है तो आप कोशिश करें कि हवा क्रॉस रखें परिंदों की कॉलोनी में। अगर हवा क्रॉस नहीं रख सकते, आप जगह नहीं है, तो एग्जॉस्ट फैन जो है आप लाजमी लगाएं, जिससे जो है बीमारियां जो हैं जो कॉलोनी के अंदर होंगी वो बाहर निकल आएंगी। वो जब एग्जॉस्ट चलाएंगे हवा के साथ स्मेल नहीं होगी, अंदर जरासीम नहीं होंगे और आपके परिंदे जो है बीमारियों से बच जाएंगे अगर आप एग्जॉस्ट फैन लगाएंगे अपने परिंदों की कॉलोनी में। नंबर 3, जब नमी होती है तो जो दाना आप रखते हैं परिंदों का उसके अंदर नमी हो जाती है, वो आपस में जुड़ जाता है, उसके अंदर जो है फंगस जो है आ जाती है, सफेद रंग की तय होती है वो आ जाती है। वो दाना आपने अपने परिंदों को नहीं देना। अगर आपके परिंदों के दाने के अंदर नमी हो गई है तो आप उसको जो है हवा लगवा दें, धूप के अंदर रख दें, जब उस दाने को आप अपने परिंदों को दें ताकि आपके परिंदे जो है बीमार ना हो। और जो परिंदों के लिए आपने दाना रखा हुआ है बाहर कॉलोनी से, वो दाना जो है आपने खुला नहीं रखना, किसी प्लास्टिक के बॉक्स में जो है आप उसको डाल के रखें ताकि उसके अंदर जो है नमी ना आए दाने के अंदर और वो खराब ना हो। नंबर 4, जब बारिशें होती हैं तो नमी होती है बहुत ज्यादा, जब परिंदे बिठे वगैरह करते हैं तो उनका वेस्ट होता है, उसमें स्मेल होती है बहुत ज्यादा और उसमें बैक्टीरिया होता है, जरासीम होते हैं, जिसकी वजह से जो है बीमारियां फैलती हैं परिंदों के अंदर। अगर आप डेली सफाई करेंगे अपने परिंदों की कॉलोनी की बारिश के मौसम में तो इस तरह जो है आप अपने परिंदों को जो है बीमारियों से बचा सकते हैं और मरने से बचा सकते हैं। बारिश के मौसम में आपको जो है एहतियात लाजमी करनी चाहिए। अगर आप बारिश के मौसम में सफाई नहीं करेंगे, कोशिश करें अगर आपके पास वक्त है तो डेली सफाई कर दें, क्योंकि परिंदा जब बैठता है वो बीट करता है दाने के ऊपर तो उस दाने के अंदर भी जरासीम हो जाते हैं, तो दाने की सफाई करें आप। उसके बाद है ना कॉलोनी की सफाई आप लाजमी करें। बारिश का जब जो होता है मौसम उसके अंदर, उससे जो है अगर सफाई आप नहीं करेंगे तो वो जो बिठे करेंगे उसके अंदर जो है नमी होगी, उसमें स्मेल होगी, बैक्टीरिया होगा। इस तरह जो है आपके जो है परिंदे जो है बीमार हो जाएंगे। अगर आपने अपने परिंदों को बीमारियों से बचाना है, मरने से बचाना है, तो इन चीज़ों पे जो मैंने आपको बातें बताई हैं इनके ऊपर आपको अमल करना पड़ेगा। इस तरह जो है आप अपने परिंदों से जो है बीमारियों को से बचा सकते हैं परिंदों को, और अपना नुकसान जो है वो होने से बचा सकते हैं अगर आप जो है बारिश के मौसम में एहतियात करेंगे। अगर आप
एहतियात नहीं करेंगे, गफलत करेंगे तो इस तरह आपका नुकसान हो जाएगा, परिंदे आपके बीमार हो जाएंगे। और अगर ज्यादा कोई मसला बन गया उनके अंदर, कॉलोनी के अंदर आपने सफाई नहीं की, दाने की सफाई नहीं की, नमी वाला दाना या फंगस वाला दाना आपने परिंदों को दे दिया, तो इस तरह जो है परिंदे जो है मरना भी शुरू हो जाएंगे और आपका जो है इस तरह नुकसान होगा। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।